नमस्कार दोस्तों, मैं राकेश और आप देख रहे हैं टेक्निक ज्ञान चैनल। तो आपका बहुत बहुत स्वागत है इस प्लेटफॉर्म के ऊपर। आज हम बात करने वाले हैं कीबोर्ड के बारे में। मतलब दो टाइप के कीबोर्ड होते हैं, तो आप जो है कौन सा यूज लें, कौन सा कीबोर्ड कितना काम करता है, कौन सा कितना काम नहीं करता है। तो दोनों कीबोर्ड की यहाँ पर हम बात करने वाले हैं। यहाँ पर पहला है मेमरिन कीबोर्ड और दूसरा यहाँ पर आता है मैकेनिकल कीबोर्ड। दोनों में क्या फ़र्क है और किस प्रकार से जो है हमें मतलब सुविधा हो सकती है इन दोनों कीबोर्ड को अलग अलग अगर ले लेते हैं तो काफ़ी कुछ जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब बटन मिल जाता है, सब्सक्राइब जरूर कर लें, अभी कर लें। उसके सामने बेल आइकन है, उसे दबाने से नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे लेटेस्ट वीडियोज़ के। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर हम बात कर रहे हैं मेमरिन कीबोर्ड वर्सेस मैकेनिकल कीबोर्ड की। दोनों में मतलब क्या फ़र्क है। आपके घर में मतलब टीवी होगा, उसका रिमोट होगा, कभी शायद रिमोट टूट गया होगा तो आपने खोल के देखा होगा कि उसके अंदर एक रबर की शीट सी आपको देखने को मिलती है, जिसके अंदर मतलब ग्रेफाइट के काफ़ी सारे टिक किए हुए होते हैं ब्लैक ब्लैक। वही जो है उससे बोर्ड के ऊपर जो कि रिमोट का बोर्ड है उस पर टच करते हैं, तब जाके कि बटन जो वहाँ पर काम कर जाता है। वॉल्यूम अप डाउन चैनल आगे पीछे आप करते हैं, सब जो है उसी से होता है, वो हो जाता है यहाँ पर मेमरिन कीबोर्ड। नंबर 2 पर यहाँ पर आता है मैकेनिकल कीबोर्ड। तो मैकेनिकल कीबोर्ड के अंदर आपको जो है काफ़ी कुछ मिलता है, स्प्रिंग मिलती है, काफ़ी कुछ जो है प्लास्टिक वगैरह कुछ लगे हुए होते हैं और एक जो है स्टिक वाला जो है उसके अंदर स्विच लगा हुआ होता है। जो मैकेनिकल कीबोर्ड है ये कभी भी जो है आपको धोखा नहीं देने वाला। अगर आप कोई की प्रेस करते हैं तो वो प्रेस हो ही जाएगी। अगर आप स्पीडली मतलब टाइपिंग वगैरह करते हैं, कोई ऐसा काम या फिर गेमिंग वगैरह खेलते हैं तो आपको मैकेनिकल कीबोर्ड ही यूज में लेना चाहिए, क्योंकि वो किसी भी की को दबाने के बाद जो है आपको यहाँ पर धोखा नहीं देने वाला है। जिस भी की को आप दबा देते हैं मैकेनिकल कीबोर्ड के अंदर वो काम कर ही देती है। और जो मेमरिन कीबोर्ड है उसके अंदर आप मतलब लगे रहो, काम करेगी नहीं करेगी। काफ़ी बार ऐसा आपके साथ भी होता होगा, काफ़ी बार मतलब होता ही होगा आपके साथ, कई बार हुआ होगा। आपके पास रिमोट है उसमें भी हुआ होगा, आपने जो गेम पैड है उसके साथ भी हुआ होगा। काफ़ी सारी अलग अलग मतलब मशीनरी यहाँ पर आई हुई है जिनके अंदर मेमरिन कीबोर्ड है। लेकिन अभी जो है आजकल मैकेनिकल कीबोर्ड का ज़्यादा यहाँ पर मार्केट चल रहा है, तो थोड़ा सा यहाँ पर कॉस्टली पड़ता है। लेकिन ये कीबोर्ड जो है काफ़ी दमदार होता है, एक बार की दबाई फटाक से काम कर देता है और इसमें जो है साउंड भी निकल के आती है कीबोर्ड की। काफ़ी बढ़िया होता है कीबोर्ड। थोड़ा सा कॉस्टली होता है मानता हूँ, लेकिन आपको जो है ज़्यादा यहाँ पर सुविधा मैकेनिकल कीबोर्ड ही देगा। वो जो रबड़ वाली सीट वाला जो मेमरिन कीबोर्ड है वो नया नया तो काफ़ी अच्छा चलता है, उसके बाद जो धीरे धीरे वो ख़राब होने लगता है। काफ़ी सारी कीज़ तो उसकी दबी की दबी रह जाती हैं, बाहर नहीं निकल पाती हैं। तो ये सब मतलब इनमें फ़र्क होता है। तो सबसे बेस्ट यहाँ पर निकल के आता है मैकेनिकल कीबोर्ड। अगर थोड़ा सा आपका बजट ज़्यादा आप कर सकते हैं या फिर ज़्यादा है तो मैकेनिकल कीबोर्ड ही लें। थोड़ी सी जांच पड़ताल करके ले लें, लेकिन वही लें ताकि आपको गेमिंग खेलते वक्त जो है कोई भी की यहाँ पर प्रॉब्लम या फिर कुछ भी क्रिएट ना कर पाए नई प्रॉब्लम। आशा करता हूँ दोस्तों अपनी भाषा में काफ़ी कुछ मैंने आपको समझा दिया है। दोनों कीबोर्ड के बारे में समझ में आ गया होगा आपको कौन सा कीबोर्ड क्या करता है। सीधी सी बात हमने यहाँ पर की है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसे वीडियो देखते रहने के लिए, और उसके सामने बेल आइकन है नोटिफिकेशन के लिए, उसे भी दबा दें। वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। अगर आपका कोई सवाल है, कोई सुझाव है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर आप मुझे बता सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।